हेलो दोस्तों, आज मैं आपको कुछ ऐसा बताने वाली हूँ जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। आपने आज तक ऐसे रोबोट्स के बारे में सुना होगा जो कि होटल्स में काम करते हैं, सर्जरी कर सकते हैं या हॉस्पिटल में काम करते हैं। पर अब रोबोट्स ने एक और कारनामा कर दिखाया है। ये जो ब्रिज आप देख रहे हैं ये इंसानों ने नहीं बल्कि 4 रोबोट्स ने मिलकर बनाया है। और उससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये ब्रिज 3D प्रिंटेड है। क्या? जी हाँ, ये दुनिया का पहला 3D प्रिंटेड ब्रिज होने के साथ ही रोबोट्स द्वारा बनाया गया पहला ब्रिज भी है। इसे प्रिंट करने में 6 महीने का वक्त लगा। ये ब्रिज नीदरलैंड की राजधानी एम्स्टर्डम में लगाया गया है, जो कि 12 मीटर का है और 4500 किलो स्टेनलेस स्टील से बना है। और तो और इसकी डिजाइन भी रोबोट्स ने ही बनाई है। तो दोस्तों, दुनिया की ऐसी ही अमेजिंग अपडेट्स जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।